हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल पर नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों, मैं आ चुका हूँ जय माँ भवानी गोट फार्म में एक बार फिर से, जो बेस्ड है अजमेर राजस्थान में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर भरत भाई जी है। दोस्तों, ये मेरा दूसरा वीडियो है इनके फार्म के साथ में। रिक्वेस्ट है कि बहुत सारे जानवर अवेलेबल है फॉर सेल, वो भी लॉट में, लार्ज स्केल में। आप देख सकते हैं काफ़ी बल्क में जानवर अवेलेबल है। फार्म भी काफ़ी बड़ा है। चलिए इस जानवर के रिलेटेड जानकारी आप लोगों को देते हैं। सबसे पहले नस्ल की जानकारी देता हूं कि ये जो आप सारे बकरे देख रहे हैं, ये सिरोही एंड सोजत नस्ल के बकरे हैं। सभी मेल जानवर है। इसमें क्वालिटी बेमिसाल है। आप देख सकते हैं काफ़ी फिट है, हेल्दी है। बड़े जानवर भी काफ़ी है इस लॉट में। वीडियो में आप खुद देख सकते हैं। वेट अराउंड 50 से लेके 70 केजी के आसपास का है। सभी काफ़ी बड़े जानवर है। सोजत एंड सिरोही मिक्स है इस सारे झुंड में। फार्म देखिए दोस्तों, काफ़ी लार्ज स्केल, बिग स्केल में रखा गया है। काफ़ी तादाद में जानवर रहते हैं। जय माँ भवानी गोट फार्म में काफ़ी लार्ज स्केल पे अपना बिजनेस करते हैं। ऑल इंडिया गोट सप्लायर के लिस्ट में आते हैं। जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया, ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है 24/7। ट्रांसपोर्ट की दिक्कत एक ज़रा भी नहीं है। बुकिंग नंबर स्क्रीन पर है। फर्दर डिटेल्स के लिए कॉल कीजिए, जानकारी हासिल कीजिए। पहला वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से फॉलो कीजिए। वहाँ पर भी काफ़ी शानदार जानवर थे पहले वीडियो में। ये दूसरा वीडियो में भी काफ़ी तादाद पे जानवर दिखाए जा रहे हैं। रेट की जानकारी मैं बताता हूँ। प्राइस एज अ केजी रखा गया है 350 रुपये पर केजी रखा गया है। जानवर देखिए दोस्तों, काफ़ी सुंदर है। सिरोही और सोजत मिक्स है। इसमें आदमी रखा जाता है जब इस किस्म का झुंड में जानवर आप रखते हैं। आप देख सकते हैं मेंटेनेंस के लिए आदमी मौजूद है। खाने का अच्छा से देखभाल किया जा रहा है। हेल्थ वाइज भी देखिए काफ़ी फिट है, चंचल जानवर है। काफ़ी बल्क में अपने जानवर ये रखते हैं। जब भी ये प्रेजेंट करते हैं, बैक टू बैक मैंने 2 वीडियो बनाया है। तादाद में जानवर देखने को मिला है। काफ़ी शानदार जानवर, बड़े जानवर, जैसे आप कहते हैं बड़े जानवर दिखाओ, तो जय माँ भवानी गोट फार्म में आप देख सकते हैं बड़े जानवर की कमी नहीं है। अपना पसंद का जानवर पसंद कीजिए एंड ऑर्डर कीजिए। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।